चलते हैं बाइक थोड़ी स्कूटर वगैरह ठीक करवाने। और से मिलके अच्छा लगा। अबे लौड़े अपना काम कर। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। तो मेरी तबीयत उस दिन के बाद डाउन हो गई थी, अभी थोड़ा सा सही हुआ हूँ मैं। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? 2 दिन से मैं स्कूल भी नहीं जा रहा था, तो अभी चलते हैं बाइक थोड़ी स्कूटर वगैरह ठीक करवाने। और अभी टाइम शाम के 6 बज रहे हैं। पहले चलते हैं यशु को उठाते हैं, उसके बाद थोड़ी सी बाइक को सर्विस करा के फिर थोड़ा सा काम करवा के फिर आ जाते हैं। सही है। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं बाइक की हालत, तो क्या नाचो मैं? कितनी अजीब लगी पड़ी है। वहाँ पे देखो धूल मिट्टी यहाँ पे जमा हुई है, तो उसको सर्विस वगैरह कराते हैं। तो गाइस अभी मैं आ चुका था इशू के घर, थोड़ा चाय नाश्ता भी कर लिया, तो इशू अभी रेडी हो रहा है। और यहाँ पे शान हमने बाल छोटे करवा के आई है। और तो अभी चलते हैं इशू और मैं बाइक वगैरह थोड़ी सर्विस करवाने। तो अभी निकलते हैं, मैं और इशू बाइक की तरह सर्विस कराते हैं। उसके बाद थोड़ा सा चेन की आवाज़ को सही करवाते हैं, थोड़ा ब्रेक और रेस को थोड़ा सा स्मूथ करवाते हैं। क्या चाबी नहीं है? तो यहाँ पे अभी हम लोगों ने बाइक खड़ी कर दी है, बाकी 2 बाइकें अभी सर्विस हो रही हैं। अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। तो जाते हैं, उसके बाद हमारी बारी है, फिर गंद वगैरह साफ़ हो जाएगा। You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. तो यहाँ पे फाइनली हमारी सर्विस हो चुकी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लड़का हाथ वाथ मारेगा, उसके बाद चकाचक, उसके बाद कुछ ब्रेक टाइट करवाने जाएंगे, थोड़ी रेस हल्की कराने जाएंगे, हर किरा तेल वगैरह चेन टाइट करवाएंगे। तो बाइक को एकदम प्यारा बनवा दिया है, जैसे कि लोग देख पा रहे हैं, बिल्कुल चमका डुलवा के। तो अभी चलते थोड़ा सा बनवाने। तो यहाँ पे अभी आए हैं हम लोग बाइक को ठीक करवाने इस जगह पे। तो अभी तेल वगैरह सब कुछ कर लिया, जैसे कि लोग देख पा रहे हैं, बाइक एकदम चमक चुकी है हमारी। तो मैं और इशू भी जूस पीने जा रहे हैं। तो चलो भाई इशू लेके चलते हैं, चलो। बहुत अंधेरा नहीं। तो ये जूस वाले इशू, ये जूस वाले की बात कर रहे थे आप। ये तो पी पी के हम लोगों ने छोड़ दिया है गाइस। सही था, मज़ा वाला। आपसे मिलके अच्छा लगा। अरे बच्चे को पता ही नहीं है। आपसे मिलके अच्छा लगा। अबे लौड़े अपना काम कर। देखा, चल अभी आ गए हैं, बाइक वगैरह बनवा दी थी शान के शान। शान आपके भाइयों को क्या हुआ? छोटे करवा दिए। गरीब मेरी तरह छोटे गए, पर छोटे अच्छे लगे। मेरे को ज़्यादा ही छोटे हो गए। मेरी तरह, मेरे भी नीचे बिठाऊंगा ना, फिर छोटे ही लगेंगे मेरे भी। इसके देखो यहाँ तक आ रहे, मेरे यहाँ तक भी नहीं आ रहे, खत्म हो जा रहे हैं। आपको खड़े करने पड़ेंगे। मिठाई के तो अभी चलते हैं सीधा घर पे, मिलता है हम लोगों को। सही है। तो यहाँ पे मैं घर पे आ चुका था, और यहाँ पे धुआं ही धुआं हुआ पड़ा है। धुआं क्यों हुआ पड़ा है? क्योंकि आज मेरी बहनों ने, भाभी ने आलू के पराठे पकाए हुए हैं। यही नहीं, अभी और सुनिए। क्या? भाभी ने बनाया ना। तो ये अभी फटाफट से खाते हैं, फिर चख के बताते हैं आपको कि कैसे बने हुए हैं। बाकी मैंने मतलब बाइक 110 और 70 खड़ी कर दी है, इससे थकान हो रही है। तो अभी चलते हैं अंदर। तो अभी आलू के पराठे खा के चेक करते हैं। हालांकि हमने कभी ऐसी कोई चीज़ें की नहीं कि जो मैं इसके कान में जाके बात मज़ेदार आलू के पराठे तो मस्त है, पर अभी थोड़ी सी तबीयत डाउन लगी पड़ी है, चक्कर आने हल्के फुल्के। और सुबह को आज स्कूल भी जाना है, 2 दिनों से मैं स्कूल नहीं गया हुआ। ये क्या चक्कर भाई, पता नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह। और यहाँ पे लाइट भी चली गई है। क्या देश है हमारा, यहाँ पे बिल्कुल लाइट नहीं जाती गाइस,
बिल्कुल भी नहीं चाहती। झूठ बोलो झूठ बोलो झूठ बोलो, बार बार बोलो बार बार बोलो बार बार बोलो। 1 घंटा भी जाए ना, मैं आपको बोलूँ बिल्कुल नहीं चाहती। इतनी जाती है ना, इतनी जाती, क्या बताऊँ। 1 घंटा टी नहीं, 1 घंटा टी फिर 2 घंटे शार्ट, फिर 2 घंटा टी 1 घंटे शार्ट, मतलब आना जाना लगा ही रहता है इनों का। पता नहीं क्या है, या पाकिस्तान का क्या होगा। तो अभी टाइम 10 बज रहे हैं और हमारे दोस्तों का भी घूमने का प्रोग्राम हो रहा है और स्कूल के साथ भी घूमने का प्रोग्राम हो रहा है मेरा। तो देखते हैं, सुबह को स्कूल जाऊंगा, देखते हैं कि क्या बनता है हमारे घूमने का। पैसे वगैरह तो दे दिए थे। अगर हम लोग जाएंगे तो सिंदबाद जाएंगे, तो आप लोग सर्च वगैरह कर सकते हो सिंदबाद। तो उसमें काफ़ी झूले वगैरह हैं, बस झूले मेरे काम के नहीं है बिल्कुल भी। सारे गोल गोल झूले हैं, जब भी मैं गोल गोल झूले खाता हूँ मुझे चक्कर आ जाते हैं। तो अभी भी अंडे वंडे पकड़े हैं। और ये रोटी क्या क्या चक्कर है भाई। नहीं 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना। सुबह के खाने के लिए छोड़ दिए। यहाँ पे पक रहा है तो चाय बन रही है। चाय मुझे भी देना। अरे अरे गाइस, पता नहीं लड़कियां का क्या मसला है, थोड़ी सी गंदी जगहें देखती हैं तो बोलते हैं तो साफ करके रिपोर्ट किया करो। अरे ये व्लॉग है, ये व्लॉग ऐसा ही रहता है। अब बोलेंगी कि कट कर दो, नया बनाओ। क्या नया बनाओ, एक ही बार बनता है। क्या कट कर दो, नहीं होगा कट ये। वाह दीदी वाह दीदी। नहीं नहीं दीदी वाह दीदी व्हाट इज दिस? दीदी। आई एम सो सॉरी। कट कर दो, काम देखो होगा गाइस। ओ माय गॉड, माय गिटार। गाइस मैं आपको कुछ सुनाता हूँ, ठीक है। मैं आपको कुछ, रुको एक सेकंड में कैमरा सेट कर लेता हूँ। साल से देखो मैंने क्या सीखा है आजकल। तेरे सपनों में है मेरे सपने, मेरे सपनों में है नाना भी। मुझे लगता है कि बातें दिल की उन्हीं लफ्जों की धोखेबाजी तुम साथ हो। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? कैसा कैसा लगा प्लीज कमेंट में बताना, लाइक कर। तो बस ये गिटार मुझे इतना ही बजाने आता है। गिटार इज वेरी डिफिकल्ट। जिसको शौक होता है वही सीख पाता है, पर मुझे भी शौक है, वो मैं सीख नहीं पा रहा हूँ। यूट्यूब से सीखना थोड़ा सा मुश्किल है, और कोड शिफ्ट विफ्ट करना तो ओ माय गॉड वेरी टफ। मेरी भाभी मेरे को देख के जा रही थी तो मैं बस ऐसे ही ऐसे देख रहा था। प्यारी समझ गई। तो बस गिटार जहाँ पे पड़ा हुआ है उसको वहाँ पे रखते हैं। तो आज का व्लॉग यहीं पे करता हूँ एंड आई होप आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो सब बस क्या करना है, अच्छा लगा है तो क्या करना है, बस आप लोगों को कितनी बार बताया, लाइक करना है जो कि नीचे है। पहले वीडियो को ऐसे करो, कर दिया, अब वीडियो सीधी हो जाएगी, सही है। अब क्या, लाइक करो और सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को ऑल पे दबा दो, ताकि मैं जब भी कोई व्लॉग अपलोड करूँ तो आप सबसे पहले आपके पास मेरा व्लॉग और नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। ओके, बाय बाय।